ਸਤ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਦੋਸਤੋ ਪਿਆਰ ਪਰਿਫਤੇ ਕੁਲਕਰ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਡੇ ਚੈਨਲ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਜੁੜ ਗਏ ਹੋ ਤੀਰਥਵੜ ਦੇ ਨਾਲ ਕਰਤਾਰ ਸਿੰਘ ਸਰਾਬੇ ਬਾਰੇ ਸਭ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਆ ਕਿ ਸਭ ਤੋਂ ਘੱਟ ਉਮਰ ਦੀ ਵਿੱਚ ਫਾਂਸੀ ਦੇ ਰੱਸੇ ਨੂੰ ਚੁੰਮਣ ਵਾਲਾ ਇੱਕਲਾਤਾ ਨੌਜਵਾਨ ਸੀ ਤੇ ਉਸ ਨੌਜਵਾਨ ਦੀ ਕਹਾਣੀ ਕੀ ਸੀ ਸ਼ਹੀਦ ਦੀ ਕਹਾਣੀ ਕੀ ਸੀ ਉਹਦੇ ਜੀਵਨ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਉਹਦੀ ਫਾਂਸੀ ਦੇ ਰੱਸੇ ਨੂੰ ਚੁੰਮਣ ਤੱਕ ਆਓ ਇਸ ਕਾ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਵਰਤਦੇ ਫਿਰ ਅੱਗੇ ਵਿਚਾਰ ਕਰਦੇ ਆਂ ਅੱਜ ਦਾ ਆਜ਼ਾਦ ਭਾਰਤ ਕਦੇ ਗੁਲਾਮ ਹੁਆ ਕਰਦਾ ਥਾ जिसे आजाद कराने में कई लोगों ने अपना अहम योगदान दिया इनमें से महात्मा गांधी जवाहरलाल नेहरू जैसे कई नामों को तो आप पहले से ही जानते हैं किंतु क्या आप भारतीय स्वतंत्रता के लिए लड़ने वाले गुमनाम हीरोज के बारे में जानते हैं दोस्तों आपको बताते चले कि इतिहास में चुनिंदा मशहूर क्रांतिकारियों के अलावा भी कई आजादी के दीवाने रहे जिन्होंने बिना किसी पहचान के एक गुमनाम अंधेरे में क्रांति की दास्ता लिखी इसे दुर्भाग्य ही कहा जाएगा कि उन्हें इतिहास में वह जगह नहीं मिल पाई जिसके वह हकदार थे करतार सिंह सराबा भी ऐसे ही एक महान क्रांतिकारी का नाम है तो आइए जानते हैं क्रांतिकारी सराबा और उनकी आजादी की लड़ाई के बारे में गुलाम भारत का समय था अठारह की क्रांति को समाप्त हुए उनचालीस साल हो चुके थे लेकिन उसकी ज्वाला अभी तक लोगों के मन में जल रही थी देश अंग्रेजों के अत्याचारों के तले दबा हुआ था और उनकी आजादी के लिए अलग अलग तरीकों से लड़ाई लड़ी जा रही थी पंजाब भी इससे अछूता नहीं था इस समय तक स्वतंत्रता के बाद भारत की सबसे बड़ी पार्टी बनने वाली भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना भी हो चुकी थी ऐसे समय में 24 मई अठारह को पंजाब के लुधियाना जिले के सराबा गांव में एक क्रांतिकारी का जन्म हुआ नाम था करतार सिंह सिंह सराबा पिता मंगल और माता साहिबा करतार को पाकर फूले नहीं समा रहे थे धीरे धीरे करतार बड़े हो रहे थे सब कुछ ठीक चल रहा था कि आठ साल बाद ही इनके पिता मंगल सिंह की मौत हो गई पिता की मौत के बाद घर में हालात दयनीय हो गए और दादा बदन सिंह ने इनको संभाला अपनी प्रारंभिक शिक्षा गांव के ही एक स्कूल से प्राप्त करने के बाद आगे की पढ़ाई के लिए करतार ने मालवा खालसा हाई स्कूल लुधियाना में एडमिशन ले लिया से पढ़ाई करने के बाद इन्हें आगे की पढ़ाई के लिए ओडिशा भेज दिया गया जहाँ उन्होंने हाई स्कूल किया अब तक करतार 16 साल के हो चुके थे और ये डॉक्टर बनना चाहते थे लिहाजा उन्होंने विदेश जाना उचित समझा जुलाई 1912 को करतार सिंह सराबा उच्च शिक्षा के लिए अमेरिका के सैन फ्रांसिस्को चले गए यहाँ उन्होंने बर्कले में कैलिफोर्निया विश्वविद्यालय में दाखिला ले लिया और केमिस्ट्री में डिग्री के लिए नामांकन करा लिया इन्हीं दिनों उन्होंने बर्कले में भारतीय छात्रों के एक नालंदा क्लब को ज्वाइन कर लिया यहीं से इनके अंदर देशभक्ति की भावनाओं को जागृत करने का मौका मिला तेवीस अप्रैल उन्नीस को एस्टोरिया ओरेगन में कुछ प्रवासी भारतीय क्रांतिकारियों द्वारा भारत को आजाद कराने के प्रमुख उद्देश्य के साथ हिंदुस्तान एसोसिएशन कोस्ट का गठन किया गया इस संगठन के मुखिया थे सोहन सिंह भागना इस संगठन की अहम जिम्मेदारियाँ लाला हरदयाल और लाला ठाकुर लाल धूरी जैसे लोगों को दी गई एक बार लाला हरदयाल सैन फ्रांसिस्को में किसी सभा को संबोधित कर रहे थे उस सभा में करतार सिंह सराबा भी मौजूद थे जो उनके क्रांतिकारी विचारों से काफी प्रभावित हुए और बाद में करतार ने हरदयाल से मुलाकात की यहीं से करतार इस संगठन में शामिल हो गए संगठन द्वारा अंग्रेजों के खिलाफ क्रांतिकारी विचारों को फैलाने के लिए एक पत्रिका छापी जाती थी जिसका नाम गदर रखा गया एक नवम्बर उन्नीस को गदर का पहला प्रकाशन उर्दू भाषा में किया गया इसके बाद पत्रिका का और विस्तार किया गया और उसको गुरुमुखी गुजराती बंगाली, नेपाली और भाषा में छापा गया। इसके पंजाबी संस्करण की जिम्मेदारी करतार सिंह को दी गई थी बस यहीं से करतार सिंह पूरी तरह से क्रांतिकारी बन गए इन्होंने अपने कॉलेज की पढ़ाई छोड़ दी और गदर के द्वारा क्रांति फैलाने में लग गए पत्रिका को अप्रत्याशी समर्थन मिला और अब इस संगठन को गदर पार्टी के नाम से जाना जाने लगा कम मजदूरी दर पर काम करने की भारतीयों की आदत की वजह से तमाम फार्म और बागान मालिक गोरों की बजाय भारतीयों को लाने लगे थे इस वजह से गोरे मजदूरों में भारतीय नागरिकों के प्रति नफरत पनपने लगी और आए दिन भारतीय मजदूरों के साथ हिंसक घटनाएं होने लगी भारतीय प्रवासियों की कॉलोनियों को उजाड़ दिया जाता था उनके साथ मारपीट की जाती थी यहाँ तक कि कई लोगों की इस हिंसा में मौत भी हो गई। ऐसे में करतार अमेरिका आ रहे भारतीय प्रवासियों के साथ किए जा रहे इस बर्ताव को लेकर बहुत दुखी थी जब इन लोगों ने भारतीयों के साथ अत्याचार के विषय में सोचा तो यही बात सामने आई कि हिंदुस्तान की गुलामी ही इस अत्याचार की जड़ है इसलिए भारत को आजाद कराना ही इनका लक्ष्य बन गया इस तरह गदर ने अपने क्रांतिकारी विचारों से अमेरिका में रह रहे भारतीय मजदूरों और किसानों को एकजुट किया और उनके बीच क्रांति की आग जलाई गदर पार्टी की स्थापना का विचार अंग्रेजों के विरुद्ध उठाकर उनसे भारत को आजाद कराना था की गदर पार्टी हथियारबंद बंद इंकलाम की मदद से भारत को अंग्रेजों के जंगुल से आजाद कराएगी जल्दी प्रथम विश्व युद्ध छिड़ गया और अंग्रेजों की खराब होती हालत को देखकर क्रांतिकारी उनकी कमजोरी का फायदा उठाना चाहते थे ऐसे में 5 अगस्त 1914 को अंग्रेजों के खिलाफ आवाज बुलंद की गई और लगभग 6000 क्रांतिकारी अपना झंडा उठाकर एकजुट हुए और हथियार गोला बारूद खरीद कर क्रांति के केंद्र भारत की ओर निकल पड़े हालांकि कैसे भी ये खबर अंग्रेजों को लग गई और उन्होंने इस गदर को दबाने के प्रयास शुरू कर दिए इसी बीच कई क्रांतिकारियों को भारत पहुंचने से पहले ही गिरफ्तार कर लिया गया लेकिन करतार अंग्रेजों की पकड़ से दूर रहे और भारत पहुंचने में कामयाब हो गए अब ये कोलकाता पहुंचकर अपनी योजना को विस्तार देने लगे यहीं करतार सिंह सराबा ने बंगाल के क्रांतिकारियों से मुलाकात की और फिर इनकी मुलाकात वाराणसी में राजबिहारी बोस से हुई उन्होंने बीस हजार गदर क्रांतिकारियों के आने की सूचना दी और क्रांति की योजना बनाने लगे अब फिर से ये खबर अंग्रेजों को लग गई और उन्होंने क्रांतिकारियों को पकड़ने का अभियान छेड़ दिया करतार सिंह सराभा भी अंग्रेजों की पहुंच से दूर थे इन्होंने अंग्रेजों की सेना में काम कर रहे भारतीयों को एकजुट करना शुरू कर दिया करतार एक पूरी हथियारबंद भारतीय सेना अंग्रेजों से मुकाबले के लिए खड़ी करना चाहते थे इसलिए उन्होंने आगरा मेरठ वाराणसी इलाहाबाद अंबाला लाहौर और रावलपिंडी के कैंप में भारतीय सैनिकों को अपने अभियान से जोड़ना प्रारंभ कर दिया और छावनी पर हमले की योजना तैयार थी। 21 फरवरी 1915 को क्रांति का दिन चुना गया वहीं अम्बाला में सैन्य विद्रोह होना था हालांकि दुर्भाग्य से 15 फरवरी को इस योजना का भंडाफोड़ हो गया और अंग्रेज सरकार ने सभी क्रांतिकारियों के नाम गिरफ्तारी के आदेश जारी कर दिए राज बोस जापान भाग गए और बाकी साथी भी भूमिगत हो गए लेकिन करतार सिंह हार मानने वालों में से नहीं थे इससे पहले कि करतार को योजना बना पाते उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया लाहौर की एक अदालत में करतार सिंह पर विद्रोह के लिए उकसाने और देशद्रोह का मुकदमा चलाया गया और आखिर में 16 नवंबर 1915 को 19 साल की छोटी सी उम्र में उन्हें फांसी पर लटका दिया गया इसके साथ ही भारत की आजादी के लिए एक युवा हमेशा के लिए दुनिया से चला गया करतार सिंह वह भारतीय क्रांतिकारी है जिन्हें आज भी बहुत कम लोग जानते हैं। हालांकि देश की आजादी की बात जब भी की जाती है करतार सिंह का नाम उसमें जरूर लिया जाता है भारत के इस युवा क्रांतिकारी के बारे में आपका क्या विचार है कमेंट बॉक्स में हमें इसी करतार सिंह सरापे की कहानी शहीद करतार सिंह सरापे की कहानी ਉਦੇ ਜੀਵਨ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਕਿਵੇਂ ਉਹ ਕ੍ਰਾਂਤੀਕਾਰੀ ਲਹਿਰਾਂ ਜੁੜਿਆ ਕਿਵੇਂ ਉਹਨੇ ਦੇਸ਼ ਨੂੰ ਜਾਗਰੂਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਪਹਿਲ ਰੱਖੀ ਤੇ ਕਿਵੇਂ ਉਹਨੇ ਆਪਣਾ ਇੱਕ ਸੰਗਠਨ ਬਣਾਇਆ ਤੇ ਆਪਣੀ ਲੜਾਈ ਲੜੀ ਤੇ ਛੋਟੀ ਉਮਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਾਂਸੀ ਦਾ ਸੰਜੋਗ। ਵੀਡੀਓ ਕਿਵੇਂ ਦੀ ਲੱਗੀ? ਕਿਹੋ ਜਿਹੀ ਲੱਗੀ? ਲਾਈਕ ਸ਼ੇਅਰ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਿਓ ਤੇ ਕਮੈਂਟ ਬਾਕਸ ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰ ਸਾਂਝੇ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਿਓ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ।